हाय सर, हाय एवरीवन। हेलो हेलो उनका नाम एवरीवन है हाय सर, हाय एवरीवन। क्या नाम है आपका? सर मेरा नाम कुणाल भालेराव है। कुणाल भालेराव जी। हाँ सर, मेरी समस्या ये है क्योंकि मेरा है ना 8 बार ब्रेकअप हो चुका है और 8 बार ब्रेकअप हो चुका है। 9वीं बार मुझे एक लड़की मिली है, मैं उससे शादी करना चाहता हूँ। हाँ। और है ना उसके घर पे ना एक डॉगी है। वो डॉगी जो है ना, वो है ना उसके घर पे मैं जब कभी जाता हूँ ना तो डॉगी मुझे है ना भौंकता है या घूर घूर के देखता है। वो बोलती तुम जब इससे है ना दोस्ती करोगे तो ही मैं तुमसे शादी करूंगी। अच्छा, ये कंडीशन रखी उसने? उसने ये कंडीशन रखी हुई है, तो इसके लिए मेरे को सोल्यूशन चाहिए तुम आपसे। एक काम करो, अपना काम तो जारी रखो, एक फीमेल डॉगी पाल लो। हाँ। वो लेके जाया करो, वो दोनों अपने कार्यक्रम में व्यस्त हो जाएंगे, तुम अपने कार्यक्रम में व्यस्त हो जाओ। और साल 2 साल बाद कपिल के शो में सब परिवार आना फिर। भालेराव जी धन्यवाद शो में आने के लिए। थैंक यू सर। थैंक यू सर, शुक्रिया। कमाल है। हाँ जी, और कोई हमारे दोस्त? नमस्ते एवरीवन। नमस्कार जी। नमस्ते मैम। सर मेरी एक बहुत बड़ी समस्या है, यदि आप लोग कोई हेल्प कर सके तो। मेरे साथ दगा हुआ है और वो मुझे मेरी शादी के बाद पता चला है। क्या दगा हुआ? सर एक्चुअली उन्होंने मुझे इम्प्रेस किया कविताएं सुना के, तो मैं इम्प्रेस हो गई कि भैया मेरे लिए कोई कविताएं लिख रहा है। और मैंने शादी कर ली और शादी के बाद पता चला जो कविताएं सुन के मैं इम्प्रेस हुई थी वो कविताएं इनकी नहीं थी, वो कविताएं उनकी थी। तो मैं यहाँ देखूं कि वहाँ देखूं, समझ में नहीं आ रहा है। आप सूटकेस लाई हैं साथ में? ये अच्छा वो ये आपके हस्बैंड है? जी सर जी। क्या हाल है सर? अच्छा कुमार भाई, आपकी तरफ वो वेशभूषा भी थोड़ी जैकेट हेयर स्टाइल भी आपके जैसा रखा है। हे भगवान। जी कुमार भाई, आप ही जवाब देंगे इनका। सर बस यही है कि माफी मांगते रहे। जैसा भी मिल गया है निभाइएगा, मेरी पूरी सहानुभूति आपके साथ है। और आप कभी भी ऐसा मत कोशिश करिए कि ये सुनाएं, आप लाइव सेवाओं के लिए भी आमंत्रित कर सकती हैं। मैं आपसे हाथ जोड़ते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद जी। और कोई हमारे दोस्त? जी भाई साहब। सर मेरी बहुत बड़ी समस्या है। सुबह निकलता हूँ, दिन भर दौड़ता रहता हूँ सर। कहाँ से निकलते हैं सुबह? घर से। घर से निकलते हैं? हाँ, रियल एस्टेट का अपना बिजनेस है सर। अच्छा जी। तो दिन भर दोस्त कुछ नहीं बोलते हैं, रात को आता हूँ सर, घर पे सो जाता हूँ। अच्छा जी। खाना का खा करके सुबह उठता हूँ सर, बीवी मुंह फुलाए बैठी रहती है। अच्छा जी। और सर झगड़े हो जाते हैं थोड़ा बहुत। बोली रात भर फाट फाट मारते रहते हो। क्या मारते रहते हो? फाट मारते रहते हो सर, फाट फाट। हाँ सर। अब वही वही इनके अंग्रेजी में कहते हैं। अब ये वही आपकी समस्या है सर, अंग्रेजी में। मैं जरा 1 मिनट, हाँ आप बोलिए, हाँ बोलिए, बात करिए। बहुत अच्छे। नहीं कमाल ही हो रहा है आज। तो ये शादी से पहले नहीं मारते थे? कोई बोलता ही नहीं था सर। आप उल्टा सोते हैं छाती के बल? नहीं नहीं सर, सीधा सोता हूँ। सीधे सोते हैं, उसके बावजूद इतनी आवाज है। कितना इनकी तीव्रता अगर मापी जाए यार, ये तो रिक्टर स्केल पे क्या मापा जाए? मैं आपकी धर्मपत्नी आई है साथ में? हाँ सर। मैं माइक दे दीजिए मैडम को। कितने साल हो गए आपकी शादी को? हो गए 18 साल हो गए। 18 साल? तो संख्या तो लाखों में हो गई होगी। बहुत ही बड़े। ओए, वो तो गैस होती है, उसमें कोई नहीं। आपके घर पे गैस पाइपलाइन आती है या सिलेंडर? सिलेंडर है। तो भरा करो। कितने ऑनेस्ट है आपके हस्बैंड, जो भी करते खुल के बता तो रहे। शुक्रिया सर, धन्यवाद शो में आने के लिए। थैंक यू। और कोई हमारे दोस्त? जी मैडम। हेलो कपिल सर। हेलो। हेलो मनोज सर। हेलो पंकज सर। हेलो कुमार सर। मेरा नाम डॉक्टर तृप्ति है। हेलो डॉक्टर। हेलो। हम डॉक्टर भाई ऐसा नहीं है, हमारे शो में देखिए कैसी पढ़ी लिखी ऑडियंस। डॉक्टर्स, यस डॉक्टर, व्हाट कैन आई डू फॉर यू? थैंक यू। तो मेरा प्रॉब्लम ये है कि शादी में तो मम्मी डैडी रिश्ते तो लेके आते हैं। हाँ जी। बायोडाटा देखती हूँ तो अच्छे लगते हैं, आई मीन फोटो और वो।
पर जब मिलने जाती हूँ 1-2 बार मिलने के बाद पता नहीं क्या होता है, ना हो जाता है मेरा। आप ना करती हैं? हाँ, डॉक्टरों के रिश्ते आते हैं आपको? डॉक्टर अभी तो पहले तो डॉक्टर देख रही थी, हाँ जी। अभी पसंद नहीं आ रहे तो फिर अभी तो कुछ भी कोई भी चलेगा। चलेगा। मरीज भी चलेगा, मरीज भी चलेगा। आप किस चीज की डॉक्टर है मैम? आई एम पीडियाट्रिशियन, छोटे बच्चों की डॉक्टर। छोटे बच्चों की डॉक्टर। अच्छा, ये बच्चों का डॉक्टर, उनका बड़ा फायदा है ना? ठीक हुआ नहीं हुआ बच्चे ने कौन सा बताना है? ओह मैं एक्चुअली कुंडली भी देखी तो उसने बोला गुरु 0 है, शुक्र 0 है, तो जब तक गुरु की स्थान चेंज नहीं होता तब तक शादी नहीं। गुरु गुरु अपना स्थान बदल लो, थोड़ा स्थान इधर हो चेंज जाओ। करो। तो जगह बदल के देख लो, घर कहीं और शिफ्ट हो जाओ थोड़ी देर के लिए। नहीं, वो भी करके देखा। वो भी करके देख लिया। पर आप डॉक्टर हैं, हाँ वो अलग बात है, आपको कोई पसंद नहीं आता, नहीं तो रिश्ते तो आ ही रहे हैं। एक बोल रहे स्वयंवर रचवाओ। अच्छा, स्वयंवर जाना है, शादी आई आपको? और पीछे काफी हैं नौजवान जो हैं, कौन कौन है जो मैडम को देखिए प्रपोज करना चाहता है, वो उनके हाथ में आगे वो पसंद करें ना करें? कोई है भाई साहब? यहीं पे अभी मसला हल किए देते हैं भाई। कौन है? लड़की डॉक्टर है? हाँ जी, आइए खड़े हुए हैं, भाई साहब को माइक देना जरा। सबसे पहले तो मैं कहूंगा कि डॉक्टर साहब को देखने से पहले आप डॉक्टर साहब को दिखाओ। डॉक्टर साहब पूरा देख सकते हैं मुझे। पतले आदमी का पेट निकला हो ना और गंदा लगता है। नहीं, नाप के देख लो, नहीं 1 इंच भी नहीं निकला हुआ है। नापने की जरूरत ही नहीं है। तो यहाँ क्या बालूशाही डाली हुई है? अभी तो खींच लिया है इन्होंने। कहाँ से आए ब्रदर आप? मैं वाशी न्यू बॉम्बे से आया हूँ। वाशी से आए हैं, तो क्या करते हैं आप? मेरा ज्वेलरी शॉप है। डॉक्टर साहब यहीं पे रिश्ता तय कर देते हैं। डॉक्टर साहब ज्वेलरी शॉप है जी, शॉपिंग करने की जरूरत है, घर पे ही दुकान है। पूछ लीजिए, आप कुछ पूछना चाहती हैं डॉक्टर साहब? मुझे पूना का चाहिए। पूना से चाहिए? एक पूना में भी शोरूम खोल दूंगा। आप अपनी पैसा खर्च करके किसी का शटर खोल देते हैं, मतलब अपनी खुद की दुकान? नहीं, मेरी खुद की दुकान है। हाँ जी। जब मैं डॉक्टर से शादी करूंगा तो उसका भी तो पैसा आएगा ना, तो एक और तो हो जाएगा अपना घर। ये ऐसा ही होता है, इसलिए मैं रिजेक्ट कर देती हूँ। ये हाँ, ये बात करके गुड़ गोबर कर दिया, नहीं तो डॉक्टर साहब मानने वाले थे वो। नहीं, मैं 2-3 शॉप ओपन कर लूंगा, उसके बाद में आप शादी कर लो। आपके पास में डॉक्टर साहब। अपॉर्चुनिटी है अभी हाँ करने का। आपके पास अपॉर्चुनिटी है। थोड़ा सा लालची निकला बंदा तो ठीक है। मारवाड़ी हो ना, थोड़ा सा लालच रहेगा खून में। अच्छा, मारवाड़ी हैं यार, बड़ा देश की इकोनॉमी को ऊपर उठाने में आपका बड़ा योगदान है भाई साहब। भाई मारवाड़ी, आपने तो रिसर्च की है काफी, मारवाड़ी लोग नहीं, ये बहुत कम में काम चलाते हैं, जैसे मिस कॉल मारने के बाद भी बैलेंस चेक करते हैं। लेकिन एक बात तो आपको माननी पड़ेगी कि विश्व की जितनी अर्थव्यवस्था है ना, उसमें जो टैक्स भरते हैं ना, उसमें मारवाड़ी लोगों का, जैन लोगों का नंबर 1 योगदान है। अरे वाह, बहुत अच्छी बात है टैक्स भरना। डॉक्टर साहब, आपको लड़के में क्या क्या चाहिए, हम ढूंढ देते हैं, अभी ध्यान इस तरफ लग एक्चुअली गया। मैं मेरे फ्रेंड्स से सजेशन लेती हूँ, तो कोई बोलते हैं कि लड़का अच्छा देख, पैसा इम्पोर्टेंट नहीं है। हाँ जी, ये तो है, पैसा तो आप भी बड़ा अच्छा कमा लेती तो हैं। कोई कोई बोलता है तो लड़के तो वैसे भी अच्छे नहीं होते। हाँ। तो एटलीस्ट पैसा तो देख। डॉक्टर साहब फिर हम ना समझे? देखते हैं, बाहर जाके देखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू डॉक्टर साहब।